भाई मेरे को बहुत देर हो गई, मैंने सोचा इस बाइक में से कुछ तो कमी निकाल के जाऊं। भाई मेरा काम है चीज़ों को बताना और आपको अपने तरीके से देखना कि भाई ये क्या ये चीज़ मेरे लिए ज़्यादा वरी तो नहीं करेंगी। तो भाई मैंने इसमें बहुत देर से देखने के बाद मुझे इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आई। लेकिन एक ऐसी चीज़ है जो कंपनी इसमें थोड़ा बहुत कर सकती थी, वो है वेट। भाई इसका वेट ना 136 किलो है। वेल टू बी वेरी ऑनेस्ट, कंपनी 125 सीसी के हिसाब से ना इसका वेट ना कहीं थोड़ा सा कम कर सकती थी, ऐसा मुझे लगता है। मेरे को उल्टा सीधा मत बोलना, क्योंकि इसका जो कॉम्पिटिशन है भाई, कॉम्पिटिशन वाली जो बाइक्स है उनका वेट कम है। स्क्रीन पर आपके आ रहा होगा, लेकिन कंपनी ने इसका वेट थोड़ा सा ज़्यादा रख के इसका पावर टू वेट रेशो कम हुआ है, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस में कमी आ सकती है। अगर कंपनी इसका वेट 130 किलो से कम कर देती भाई साहब, मज़ा आ जाता।